أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Today we are discussing about anastomosis on the back of thigh. Back of thigh mean yeah, that is my leg, that is flexion, that is extension, and that is upper part and lower part. Here hamstring muscles, here is the anastomosis occurs. Two types of anastomosis, one is trochanteric and other is cruciate. Trochanteric, intertrochanteric means greater trochanteric and lesser trochanteric درمیان میں ہوتا ہے جبکہ کروشیٹ جو ہے وہ نیچے ہوتا ہے. Let us discuss. جو سب سے پہلے ہے نا ابڈومینل ایروٹا وہ آتا ہے, اس کے اندر سے نکلتی ہے کامن کیروٹڈ. کامن کیروٹڈ کی دو برانچز ہوتی ہیں, جو ہوتے ہیں نا ایکسٹرنل ایلک اور انٹرنل ایلک, جو کہ جس سائڈ پہ آ جاتی ہے. جو ہوتی ہے نا ایکسٹرنل ایلک, اس سے نکلتی ہے فیمورل آرٹری, جبکہ جو انٹرنل ہوتی ہے یعنی جو اندر والی سائڈ پہ ہوتی ہے یہ لیٹرل سائڈ پہ جاتی ہے, اور یہ جو ہوتی ہے اندر والی سائڈ پہ انٹرنل ایلک کی جو دو برانچز آ جاتی ہیں سپیریئر گلوٹیل انفیریئر گلوٹیل, سپیریئر گلوٹیل اور انفیریئر گلوٹیل. ٹھیک ہو گیا. یہ سپیریئر گلوٹیل اور انفیریئر گلوٹیل آپس میں جو اناسٹموس بناتی ہیں ان کو کہا جاتا ہے ٹروکینٹیرک اناسٹموس, جبکہ فیمورل آرٹری نیچے جائے گی اور وہ پوپلیٹیل آرٹریز کے ساتھ جاتی ہے. اس کے علاوہ جو ہے نا فیمورل کی پھر آگے دو برانچز آ جاتی ہیں, وہ بات کا مسئلہ ہے, یعنی وہ پوپلیٹیل آرٹریز میں چلی جاتی ہے. جس طرح بریکیل آرٹری اسی طرح فیمورل آرٹری اس کی پھر برانچز آ جاتی ہیں. ہمارا کنسرن فی الحال صرف یہاں تک تھائی کی ہم بات کر رہے ہیں, اسے آپ ابھی چھوڑ دیں. تو اب میں آپ کو بتاتا ہوں جو ہے نا ٹروکینٹیرک وہ فیمورل آرٹری جو ہے نا اس کی پھر برانچ نکلتی ہے پروفنڈا فیمورس, پروفنڈاس کی پھر آگے برانچ نکلتی ہے سرکم فلیکس فیمورس. اس کی ایک اوپر سے برانچ آتی ہے انٹر ٹروکینٹیرک جو اناسٹموسس ہے, اور سرکم فلیکس فیمورس کے آپس میں ایک اناسٹموسس بن جاتی ہے جس کو کہتے ہیں کروشیٹ اناسٹموسس. دیٹ از دی کی ورڈ. اب ہم اس کو ڈرا کرتے ہیں. سب سے پہلے جب پیپر میں یہ امپورٹنٹ سوال ہے ہر بار آتا ہے یو ایچ ایس کا ہے, تو میں آپ کو ڈرا کر کے بتاتا ہوں. سب سے پہلے تو آپ نے یہ بنانی ہے, لیٹ می سی, سب سے پہلے آپ نے بنانی ہے فیمورل آرٹری. فیمورل سب سے پہلے آپ نے کامن ایلک بنانی ہے. کامن ایلک بنا لی, اس کی پھر آپ نے دو برانچز کرنی ہیں. کامن ایلک جو ہے نا یہ ایوٹا سے آتی ہے. اوکے, تو اس کو مزید ہم ڈیوائڈ کریں گے. جسٹ ویٹ اے منٹ.
Let me set this video. Let's. ये कॉमन इलिक आ गई, इसी को आपने मज़ीद नीचे तक ले जाना है। एक लंबी सारी आर्टरी बन गई है। ये कॉमन इलिक, इसकी हमने कहा था दो ब्रांचेज हैं, एक्सटर्नल और इंटरनल। यहाँ तक इसको मैं कॉमन इलिक कह देता हूँ, ये सारी की सारी कॉमन इलिक है। अब यहाँ से एक्सटर्नल एक ये निकल जाएगी, एक आप इंटरनल आर्टरी बना दें, इजी हो गया। आप इंटरनल आर्टरी बनाने के बाद इसको आप फेमोरल, इसको मैं साथ साथ नाम भी देता देता हूँ, ये हो गया कॉमन इलिक और कॉमन इलिक, एक्सटर्नल इलिक और इसको दिया मैंने नाम इंटरनल इलिक। एक्सटर्नल इलिक जो है ना वो जब क्रॉस करती है ना इनगुआइनल लिगामेंट, इनगुआइनल लिगामेंट आप सोचिए कहाँ होता है, ये जो होती है ना ग्लूटियल सरफेस, सॉरी ग्लूटियल कह रहा हूँ, ये जो होती है ना इलियम, इलियम जो होती है हिप बोन में, इलियम का जो होता है ना इंटीरियर सुपीरियर इलिक स्पाइन, आगे वाली साइड पे अगर आप फील करें इंटीरियर सुपीरियर इलिक स्पाइन, उसके ऊपर एक तो लगता है सार्टोरियस, उसके साथ लगता है एक इनगुआइनल लिगामेंट, तो वो इनगुआइनल लिगामेंट जब वो इनगुआइनल लिगामेंट को एक्सटर्नल इलिक आर्टरी क्रॉस करती है ना तो वो ब्रांच होती है फेमोरल आर्टरी की, उसको हम फिर कहते हैं फेमोरल आर्टरी, क्योंकि इसने फीमर को देना है तो हम इसे फेमोरल आर्टरी कहेंगे। ओके ओके, ये फेमोरल आर्टरी होगी। अब जो थे ना इंटरनल इलिक, हमने कहा था इसमें से दो ब्रांचेज निकलते हैं सुपीरियर ग्लूटियल और इन्फीरियर ग्लूटियल, इसके अंदर से आप दो ब्रांचेज निकाल लें, सुपीरियर ऊपर से निकाल लें, इन्फीरियर जो है वो नीचे से निकाल लें, इसको नाम दिया सुपीरियर ग्लूटियल, इसको नाम दिया इन्फीरियर ग्लूटियल, इनके दरमियान में जनाब एक आप एनास्टोमोसिस बना दें, और इस एनास्टोमोसिस को मैं कौन सा एनास्टोमोसिस कहूँगा, ट्रोकेंटेरिक एनास्टोमोसिस, ट्रोकेंटेरिक। इसके बाद अब मैंने फिर कहा था कि फेमोरल आर्टरी से एक ब्रांच निकलती है प्रोफंडा फेमोरस आर्टरी, तो आप यहाँ से एक प्रोफंडा निकाल लें, इसी को पैरेलल नीचे ले जाएं फेमोरल के साथ साथ, ये हो गया। अब इसके साथ ही मैंने फिर कहा था सर्कमफ्लेक्स फेमोरस भी निकलती है, जब ये प्रोफंडा निकलती है प्रोफंडा की तकरीबन ओपनिंग के बाद यहाँ से एक निकलती है सर्कमफ्लेक्स, इसको मैं नाम देता हूँ प्रोफंडा और इसको कहता हूँ मैं सर्कमफ्लेक्स फेमोरस आर्टरी, ये अब नाम पूरा लिख लीजिएगा, मैं वीडियो शॉर्ट बना रहा हूँ ताकि आपका टाइम कम से कम लगे। तो इस पीरियड के दरमियान एनास्टोमोसिस हो गया और इसी से ये नाम एक ब्रांच नीचे जाती है और वो सर्कमफ्लेक्स के साथ अब बना देती है एनास्टोमोसिस, इसको हम कहते हैं सर्कमफ्लेक्स के साथ जो ब्रांच जाती है उसको हम कहते हैं क्रूशिएट एनास्टोमोसिस, ये वाला क्रूशिएट बना दिया। अब ये जो प्रोफंडा, इसकी मज़ीद ब्रांचेज हैं पी से प्रोफंडा और पी से अब इसकी परफोरेशन होगी, तो परफोरेशन आर्टरीज होती हैं ये चार होती हैं, कितनी चार, ए फर्स्ट परफोरेटिंग, सेकंड, थर्ड और फोर्थ। तो मैं आपको बताता हूँ, एक आप फर्स्ट निकाल दें, फर्स्ट परफोरेटिंग, सेकंड परफोरेटिंग, थर्ड परफोरेटिंग और नीचे आ जाए और ये फोर्थ परफोरेटिंग, ठीक हो गया। ये वाली थी हमारे पास सर्कमफ्लेक्स और ये जो है ना फर्स्ट परफोरेटिंग, ये ऊपर भी मिलेगी और नीचे भी मिलेगी,
ये जो इसको मैं फर्स्ट का नाम देता हूँ, इसको सेकंड का, इसको थर्ड का और इसको फोर्थ का नाम दिया। ठीक हो गया, इसको फोर्थ का नाम दिया। इन दोनों की ऊपर नीचे दोनों की ब्रांचेज आ जाएंगी, एक ऊपर जाएगी एक नीचे, एक ऊपर जाएगी और एक नीचे। ठीक है, ये आपस में एनास्टोमोस करती है, पहली दूसरी, दूसरी तीसरी, तीसरी चौथी। अब ये पहली ने भी किसी के साथ एनास्टोमोस बनाना है ना, तो ये जो सर्कमफ्लेक्स थी इसके साथ ये एनास्टोमोस। सर्कमफ्लेक्स को मैं ये सर्कम की तरह बना देता हूँ, ये ऊपर से ये आ रही है और ये जो है ना एनास्टोमोसिस। एक्चुअली ये ब्रांच यूं ही ना नीचे जाती है, सॉरी फॉर दैट, ये ब्रांच यूं ही नीचे जाती है और यहाँ सर्कमफ्लेक्स और फर्स्ट जो परफोरेटिंग है ना इसके दरमियान बनते हैं, इसको कहते हैं हम क्रूशिएट एनास्टोमोस। ये दूसरा है, इसको फर्स्ट परफोरेटिंग, इसको सेकंड परफोरेटिंग, थर्ड परफोरेटिंग, फोर्थ परफोरेटिंग। मैं लिख देता हूँ, फर्स्ट परफोरेट, सेकंड परफोरेटिंग, थर्ड परफोरेटिंग और फोर्थ परफोरेटिंग। मीन चार हमने इसकी ब्रांचेस निकाल लिए हैं, ये हो गया। अब चौथी यहाँ पे आकर टर्मिनेट हो जाती है, इसकी ऊपर तो ब्रांच एनास्टोमोस बन गया, जबकि जो नीचे जाना है ना इसने, ये यहीं पे रहने दें फिलहाल, इसे मैं नीचे से बोल देता हूँ। ये फेमोरल आर्टरी जो थी ना, फेमोरल आर्टरी जो है ना, वो यहाँ पे एक होता है एडक्टर की ओपनिंग होती है, यानी इस साइड से भी एक मसल आ रहा था होता है, इस तरफ से एडक्टर लॉन्गस आ रहा होता है, तो यहाँ पे ना एक गैप सा बन जाता है जिसको एडक्टर हाइटस कहते हैं या एडक्टर की ओपनिंग कहते हैं, हाइटस ओपनिंग को ही कहते हैं। तो ये होता है एडक्टर हाइटस, इसके अंदर से ये गुज़रती है। जब ये हमने मसल कहा था इनग्वाइनल लिगामेंट और ये एडक्टर ओपनिंग, यहाँ तक ये फेमोरल है, इससे नीचे जाएगी तो ये हो जाएगी पोपलीटियल आर्टरी, ये पोपलीटियल आर्टरी होगी। अब पोपलीटियल आर्टरी की है ना, एक तो नीचे ब्रांच जा रही है, एक ऊपर जा रही है, उसको कहते हैं सुपीरियर पोपलीटियल, जो मसल को जाके सप्लाई करेगी ना। पोपलीटियल जो होती है ना, वो थाई के बिल्कुल बैक पे जो है ना, फीमर का बैक वाला हिस्सा, वो पोपलीटियल सरफेस कहलाती है। फीमर का जो है ना शाफ्ट, उसका एक अपर होता है, मिडिल होता है और लोअर होता है। जो लोअर होता है ना, उसकी सरफेसिस में होता है मीडियल लेटर, इंटीरियर और पोपलीटियल, पीछे वाली को पोस्टीरियर नहीं कहते, वो पोपलीटियल सरफेस होती है, उसके ऊपर जो आर्टरी जाती है वो पोपलीटियल आर्टरी है। कट द पॉइंट, अब पोपलीटियल जो है ना वो ऊपर की तरफ जाती है, तो सुपीरियर मस्कुलर ब्रांच, जाहिर बात है मसल को सप्लाई करेंगे, मस्कुलर ब्रांच ऑफ पोपलीटियल आर्टरी। ठीक है, ये जो है ना ऊपर जो जा रही है, तो ये इसके साथ एनास्टोमोस कर देगी, जो फोर्थ परफोरेटिंग थी ना इसके साथ आके ये एनास्टोमोस कर देगी। ओके हो गया, आप अगर इसकी पिक्चर लेना चाहें तो मैंने होल्ड किया हुआ है, इसकी पिक्चर ले लें। ये आप अगर बना के आएंगे तो इंशाल्लाह 5 में से 4.5 तो आपको मिल ही जाएंगे। और एक अहम बात, पेपर में अगर टाइम कम हो तो सिर्फ ये स्केच ड्रा करना है और मोटे मोटे मार्कर के साथ ये लिख दें, आपको 4.5 इंशाल्लाह मिल जाएंगे। तो इसी के साथ वीदियो का इख्तिताम होता है, एंड में दुरूद पाक, अल्लाहु सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद, अल्लाहु बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बरकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। शेयरिंग इज केयरिंग।